जब कन्या अपने पिता के घर होती है ना, वो रानी बन के रहती है। और जब पहली बार ससुराल जाती है, लक्ष्मी बनकर जाती है और ससुराल में काम करते करते बाई बन जाती है। इस तरह लड़कियां रानी लक्ष्मी बाई बन जाती है और फिर वो पति को अंग्रेज समझकर बिना तलवार के ही इतना परेशान कर देती है कि बेचारा वो पति अंग्रेज न होकर भी अंग्रेजी लेना शुरू कर देता है।